मुरादाबाद के जिला अस्पताल में डॉक्टर अपने ही कर्मचारियों का इलाज नहीं कर पा रहा है तो उससे जनता के बेहतर इलाज की उम्मीद कैसे की जा सकती है। आपको बता दें कि जिला अस्पताल में सफाई कर्मी के पद पर तैनात शख्स की इलाज के अभाव में मौत हो गई। अस्पताल स्टाफ ने मरीज की गंभीर हालत को देखकर डॉक्टर को बुलाने के लिए फोन किया, लेकिन डॉक्टर खर्राटे लेते रहे। डॉक्टर की जब नींद खुली तो उन्होंने वापस अस्पताल फोन किया, लेकिन तब तक मरीज की मौत हो चुकी थी। दरअसल मृतक कल्लू सिंह जिला अस्पताल में ही संविदा सफाई कर्मी के पद पर तैनात थे। उनका स्वास्थ्य पिछले काफी दिनों से खराब चल रहा था। उधर डॉक्टर की लापरवाही पर परिजन काफी आक्रोशित हैं। परिजन डॉक्टर वी.के. खरे के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। हम गए अपने पापा को भर्ती करने, इन्होंने लापरवाही करी। नर्सों ने भी नहीं देखा, डॉक्टरों ने भी नहीं देखा और 4 बजे से पापा पड़े थे, किसी ने नहीं देखा हमारे पापा को। लापरवाही कर दी, उनके साथ ऐसा कर दिया जैसे लावारिस पे फेंक दिया, ऐसे करके किसी ने नहीं देखा। तो लास्ट में डॉक्टर लोग भी नहीं आए करके। अच्छा, ये जिला हॉस्पिटल में ही कर्मचारी हैं? किस पोस्ट पे हैं? सरकारी। वहीं जब इस बारे में सीएमएस से बात की गई तो उन्होंने कहा कि मामले में जांच के बाद कार्रवाई की जाएगी। स्वयं भी जाकर वहाँ सारी वस्तुस्थिति देखकर आई थी और सभी जितने लोग हैं जो इससे कंसर्न है, रात की ड्यूटी वाले, रात के डॉक्टर, इमरजेंसी डॉक्टर, ऑन कॉल डॉक्टर, सबको बुला के सबसे वार्ता की जाएगी और उसके बाद यथोचित कार्यवाही अति शीघ्र करी जाएगी। किस बीमारी के फिलहाल परिजन लापरवाह डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि जब डॉक्टर अस्पताल में तैनात कर्मचारियों का इलाज नहीं कर पा रहे तो वो जनता का क्या इलाज करेंगे। पंजाब केसरी टीवी के लिए मुरादाबाद से मुजम्मिल दानिश की रिपोर्ट।